जय श्री राम दोस्तों। आज दुबई में बहुत बारिश हुआ है। 16 अप्रैल है आज, यानी 15 अप्रैल रात को से ही हो रहा है और 16 तारीख को या 17 को भी शायद होगा। बहुत बारिश हुई, बहुत। ये देखो, हम लोग ड्यूटी गए थे, बारिश हुआ था, फिर भी ड्यूटी गए थे, काम नहीं हुआ, वापस आ रहे थे। और ये बस से पानी टपक रहा था, देख रहे हो। प्लास्टिक बस के अंदर हम लोग प्लास्टिक भर के रखते हैं। और ये बाहर का नज़ारा देखो, कितना पानी है, बहुत पानी बारिश हुआ है दोस्तों। जब से अबू धाबी का राम मंदिर बना है, जब से यहाँ पर इंडिया के जैसा बारिश होता है। नहीं तो पहले बारिश नहीं होता था दुबई में, कभी कभी होता था साल में 1-2 बार, नहीं तो नहीं होता था बारिश, बहुत कम थी। लेकिन जब से मंदिर बना है, जब से बहुत बारिश होता है। तो दोस्तों, जय श्री राम। और वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो दोस्तों। सपोर्ट करो हमारा भी। देखो बारिश का नज़ारा।